अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आपका काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग में। आज एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। नोबल TCL CRT टीवी, तो इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि इसका साउंड जो है वो DG पे नहीं आ रहा, आई पे आ रहा है। तो आज इस फॉल्ट को मैं ट्रेस आउट करके आपको बताऊंगा कि असल में इसमें फ़ॉल्ट है क्या और वो किस चीज़ का फ़ॉल्ट है, वो किस तरह निकलेगा। और ये हम फैक्ट्री से इसको क्लियर करेंगे व्यूअर्स। तो यहाँ पे आप देख लें, ये साउंड सिस्टम عن جابر हमने بن عبد इसको आई कर الله दिया। رضي الله और عنه उसके बाद قال: यहाँ पे हमारा जो साउंड है سمعت رسول वो الله ओके صلى हो चुका الله है। عليه लेकिन ये इसका وسلم हल नहीं है। يقول: इसका तरीकाकार ये है कि आपने फैक्ट्री को اللهم ओपन करना है। إني और أسألك फैक्ट्री को علما ओपन करने के बाद نافعا आपने इसमें से जो साउंड ऑप्शन है उनको बंद कर देना है। और जिस सेक्शन पे जिस ऑप्शन पे साउंड आ रहा है उसको आपने ऑन रहने देना है। एक ये तरीकाकार है। और दूसरा भी बस ये है कि नाम से आपने नफ़रत करने इसकी वाला मेमोरी खुदा, को प्रोग्राम करना है प्यार दोबारा। करने वाला खुदा। और वही मौला सॉफ्टवेयर जो है करीम हमें वो आपका इंस्टॉल सच्ची करना है जो मोहब्बत इसमें अता है, कर दे। जो इस ऐ आईसी का है। अल्लाह तो बार-बार एक तो ये हरमैन तरीकाकार तय्यबैन है। की और बादब दूसरा जो हाज़िरी फैक्ट्री से अता मैंने फरमा। आपको बताया है, ऐ यहाँ पे आप मेन्यू पे आ जाएँ और उसके बाद आई पे रख के ज़ीरो पे, तो आप इसकी दोबारा ट्यूनिंग करें। और ट्यूनिंग करने के बाद आप देखें कि अगर आपका ये फ़ॉल्ट जो है यहाँ पे ये साउंड क्लियर होता है तो आपने क्या इसी पे रहने देना बात है। है! वाह, नहीं वाह! तो और आखिरी वक़्त दूसरी ये सूरत होगा। में आपने इसको यहाँ पे मेमोरी को चेंज करना है या कि आपने अपनी प्रोग्रामिंग इसमें करवा लेनी है। तो जो भी इसका 2408 है, 24016 है, 2404 है, जो भी आईसी का नंबर है, आपने उसी जो है हिसाब से आपने इसकी प्रोग्रामिंग करवा लेनी है। और अगर आपने इस तरीके से करना है तो भी बस ये तरीकाकार है। अगर आपकी डीजी काम नहीं कर रही और आपका साउंड जो है वो साउंड क्लियर नहीं आ रहा, उसमें जो है बहुत ज़्यादा स्पार्ट और बहुत ज़्यादा जो है ना हमिंग आ रही है, तो आपका ये तरीकाकार जो है ये कारआमद है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं मोहम्मद फ़कीर AK665। और व्हाट्सअप नंबर हमारा 0245395870 है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए